अल्लाह के नेक बंदे जा रहे थे, सफर में प्यास लगी, आज का दौर तो था नहीं, कुएं तक पहुंचे, नीचे देखा तो पानी बहुत नीचे, तो उन्होंने अपनी पगड़ी उतारी और जूते को उसके साथ बांधा और नीचे लटकाया, तो पानी तक जूता पहुंच नहीं सका, तो परेशान होकर बैठ गए, अब क्या करूं। इतने में एक हिरन दौड़ता हुआ आया, उसने आकर नीचे देखा पानी, तो हिरन तो वहां जा नहीं सकता,